अस्सलाम वालेकुम। आवामी रिव्यू के साथ मुबश्शिर एक दफ़ा फिर से हाजिर है। आज जो मेरा प्रोडक्ट है वो सुबह के नाश्ते में काम आती है। वो है वेस्ट पॉइंट का टोस्टर। तो भाई ये फ्रांस ऑटोमेटिक सीरीज़ इसके ऊपर लिखा हुआ है। वैसे तो ये चाइना से ही बन के आता है। 2000 रुपये में मिला है मुझे और 1 साल की इसकी वारंटी भी है। वेस्ट पॉइंट हो गया और कैम्ब्रिज हो गए, इस तरह के जो टोस्टर वगैरह होते हैं वो 2000-2500 की कीमत में मिलते हैं। और फिर जब अगर आप इससे अच्छे वाले ब्रांड के ऊपर चले जाएंगे, जैसे ब्राउन है, ब्लैक एंड डेकर है, वो 4000-5000 इस तरीके से मिला है। तो इसको मैं देखता हूँ। तो ये है भाई ब्लैक कलर का, 2 डबल रोटी इसमें सेक सकते हैं। और इसमें एक अच्छा ऑप्शन ये है कि जैसे अगर आपके पास कोई क्या बोलेंगे, जैसे कोई ब्रेड है या कोई गार्लिक ब्रेड हो गई या कोई भी, इसको भी आप गर्म कर सकते हैं। ऐसे रख के इसके ऊपर रख दिया आपने और गर्म कर लिया। तो ये है, बहुत ही सिंपल यूज़ होता है। प्लग में लगाएं, ऑन करें, ऑटोमेटिक ऊपर आ जाएगी। अगर आपने जल्दी ऊपर करना है, कम टोस्ट वाली खानी है, कम जो टोस्ट हुई हुई होती है, तो उसको फिर खुद ब खुद ऑफ कर दें। तो ये था आज का रिव्यू। तो उम्मीद आप लोगों को पसंद आया होगा। प्लीज़ सब्सक्राइब करें।